टॉप 3 ट्रेन जो भारतीय रेलवे को सबसे ज्यादा कमाई करके देती है, आइए जानते हैं। नंबर 1, मुंबई अहमदाबाद तेजस एक्सप्रेस। ये इंडिया की पहली ऐसी ट्रेन है जिसे IRCTC ऑपरेट करती है और हर साल 70 करोड़ से भी ज्यादा कमाई करती है। नंबर 2, हावड़ा न्यू दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस। ये ट्रेन हमेशा हाई डिमांड में रहती है और पैसेंजर की ये पहली चॉइस है। ये ट्रेन हर साल 60 से 65 करोड़ रुपए कमाती है। नंबर 3, मुंबई न्यू दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस। ये ट्रेन न्यू दिल्ली से मुंबई सेंट्रल तक जाने वाली एक आइकॉनिक ट्रेन है और ये ट्रेन हर साल 50 से 60 करोड़ रुपए कमाती है।